डेंजरस वाइब्स। कई लोगों का ये कहना है कि कोला सुपर डीप बोर होल की कुछ ऐसी रहस्यमयी बातें हैं जिसे वैज्ञानिक ने सबसे छुपाया था। 1994 में इसमें चल रहा काम पूरे तरह बंद कर दिया गया। इसका कारण था अजीबोगरीब रहस्यमयी आवाजें जो कि साइंटिस्ट को बहुत चौंका रही थी। रिसर्चर्स का ये कहना है कि ये आवाज हेल यानी नरक से आ रहा था। कुछ लोग इस बात पर विश्वास नहीं करेंगे। खैर 1994 में इसमें चल रहा काम रोक दिया गया और कुछ ही सालों में इस गड्ढे को हमेशा के लिए बंद कर दिया गया था।